Somebody ground them. Go shout them. मैदान में जाके बोलिए ट्रैफिक को रोकते नहीं. Did you not understand? यहाँ से इस ट्रैफिक को हटाओ. Shut up. बीजेपी की रैली के चलते जाम से परेशान हुई महिला का यह गुस्से भरा वीडियो तो आपने देख ही लिया होगा। बीते रोज हमने आपको पूरा मामला बताया था। महिला को अपने बच्चे को स्कूल से पिक करने जाना था और रैली के चलते सड़क जाम में वो 1 घंटे से ज्यादा खड़ी रही। इसके बाद महिला के सब्र का बांध टूट गया और वो फट पड़ी। से बात नहीं कर रही है। यहाँ रहते हैं। चलो, क्या प्रॉब्लम है? मुझे प्रॉब्लम है कि मैं इस रोड पर 1 घंटे से ज्यादा खड़ी हूँ। क्यों खड़ी हूँ? महिला ने जब अपना गुस्सा जाहिर किया तो लोगों को ऐसा लगा कि जैसे उनकी तकलीफों को एक आवाज मिल गई। लोगों ने महिला की जमकर तारीफ की, लेकिन चूंकि देश में बयार ही कुछ ऐसी है कि सही बात करने वालों को भी ट्रोल्स निशाने पर ले लेते हैं। महिला के साथ भी ऐसा हुआ। महिला का ये वीडियो सामने आने के बाद नेगेटिव कमेंट्स की बाढ़ आ गई। कई लोगों ने तो महिला को विपक्षी पार्टी से ही जोड़ दिया। पूछा गया कि आपको ये ड्रामा करने के कितने पैसे मिले। इस ट्रोलिंग के बीच इस मामले को लेकर कांग्रेस का बयान सामने आया। महिला और उनको लेकर हो रही ट्रोलिंग पर कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं। ये बीजेपी वाले एक फर्जी फ्रॉड जन आक्रोश यात्रा निकाल रहे थे मुंबई में, लेकिन पासा ऐसा पलटा कि असल जन आक्रोश का सामना करना पड़ गया। घंटों का जाम लगाया हुआ था, एक लेडी उसमें फंसी हुई थी, घंटे भर से ऊपर हो गया था। वो आई और उसने ऐसा गजब लताड़ा इन बीजेपी वालों को कि पूछिए मत। तो उसके बाद अमूमन व्यक्ति क्या करेगा? माफी मांगेगा, कहेगा भाई गलती हो गई, जनता को परेशान करने का हमारा उद्देश्य नहीं था। लेकिन बीजेपी ने ऐसा नहीं किया। बीजेपी वाले उस महिला की भाव भंगिमा पर, उसकी भाषा पर, हर तरह की बुरी बुरी टिप्पणी, उसकी मानसिक स्थिति भी वो बताने लगे। तो इन भाजपाइयों को जब असल जनता के आक्रोश का सामना करना पड़ता है तो बिदक जाते हैं। लेकिन एक बात याद दिला दूं, मुंबई में रहकर मुंबईकर को गरियाना बहुत भारी पड़ेगा। समझ लीजिए, जनता जान चुकी है आपका सारा फ्रॉड। जनता जानती है आपकी वजह से महिला आरक्षण नहीं हो रहा है। आप कितने पापड़ बेल लीजिए, आप कितना जन आक्रोश यात्रा निकाल लीजिए, आपको जनता के आक्रोश का सामना करना पड़ रहा है आज। लेकिन ये जो सच्चाई है ये आपसे पच नहीं रही। सोचने वाली बात है कि कई लोग अपनी पार्टी, धर्म और एजेंडे को बेहतर दिखाने की होड़ में कभी कभी ऐसी बातों का सपोर्ट करते हैं या फिर कुछ ऐसी बातों को नकारते नजर आते हैं जो किसी भी तरह से सही नहीं है। इस केस में भी ऐसा हुआ। महिला ट्रोल्स के निशाने पर आ गई। लोग महिला की भाषा, हाव भाव को लेकर उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। कई लोग तो ऐसे थे जिन्होंने महिला की मेंटल हेल्थ पर ही सवाल उठा दिए। कुछ लोगों ने तो ये तक कह दिया कि महिला फेमस होना चाहती थी और इसीलिए उन्होंने ये सारा ड्रामा किया। वहीं कुछ लोगों ने तो महिला को बिग बॉस की कंटेस्टेंट पूजा ही बता दिया और उनकी आपत्तिजनक वीडियो वायरल कर दी। उनके कैरेक्टर और भाषा शैली पर सवाल उठाए गए। बात यहाँ खत्म नहीं हुई। कई ट्रोल्स ने तो महिला को भद्दी भद्दी गालियां दी। इतने खराब शब्दों का इस्तेमाल किया कि हम आपको यहाँ दिखा भी नहीं सकते। लोग उनको विपक्षी पार्टी से होने का आरोप लगा रहे हैं, लेकिन वो लोग शायद इस बात को नहीं सोच पाए कि महिला किसी पार्टी या आंदोलन करने के भी अगेंस्ट नहीं थी। महिला ने ये कहा कि इस प्रोटेस्ट को सामने खाली ग्राउंड में किया जा सकता है। इसके लिए सड़क पर जाम लगाने की कहाँ जरूरत है? और केवल वही नहीं, सैकड़ों लोग पीछे परेशान हो रहे थे। से बात नहीं कर रही है। यहाँ रहते हैं। चलो, क्या प्रॉब्लम है? मुझे प्रॉब्लम है कि मैं इस रोड पर 1 घंटे से ज्यादा खड़ी हूँ। क्यों खड़ी हूँ? कहाँ पे वहाँ व्हीकल है आपका? चलो, आवाज कम करो, आवाज कम करो। वही नेताजी मीडिया से बात करने में व्यस्त थे। मैदान में जाके बोलिए ट्रैफिक को रोकते नहीं। ओके, गेट आउट ऑफ हियर। और महिलाएं जमकर नारे लगा रही थी और ट्रैफिक आगे बढ़ ही नहीं रहा था। और ये बात बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है समझने के लिए कि बीजेपी की जगह अगर किसी और पॉलिटिकल पार्टी की ये रैली होती तो भी महिला इतना ही गुस्सा करती, क्योंकि उनका मुद्दा कोई पार्टी नहीं थी, ना ही प्रदर्शन था। उनका मुद्दा सड़क जाम करना था। महिला एक आम आदमी की समस्या की बात कर रही थी। इसी बीच कुछ लोग तो ऐसे थे जिन्होंने नेताजी का ही गुणगान करना शुरू कर दिया। कहा गया कि देखिए महिला कितने गुस्से में है, बावजूद इसके नेताजी कितने शांत थे। Did you not understand? Did you not understand?
No, what is wrong with you? There are hundreds of people waiting. There is an empty ground there. Madam, There is an empty ground. Yes. चलो आओ मैं Get out of here. अरे मैं बात करता हूँ मेरे से कोई बात नहीं करेगा. यहाँ से इस ट्रैफिक को हटाओ. Shut up. हटाओ ना मामले में नेताजी का बयान भी सामने आया। नेताजी ने कहा कि देखिए, आंदोलन और रैलियां तो होती ही रहती हैं। हालांकि उन्होंने कहा कि उन्होंने महिला से माफी मांगी है, लेकिन इस बात को मानने के बजाय कि हाँ बिल्कुल आम जनता को परेशानी हुई है, महिला का गुस्सा जायज था। लोगों ने ये कहा कि देखिए, नेताजी ने तो माफी मांग ली, महिला कितना गुस्सा कर रही थी, फिर भी नेताजी ने महिला के खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं लिया। महिला को कहा गया कि ये तो बीजेपी का राज है, महाराष्ट्र है, इसीलिए महिला सेफ थी, अपनी आवाज उठा सकी। इसकी जगह कोई और स्टेट होता तो महिला का क्या हाल होता, ये सोचने वाली बात है। इन तमाम चीजों को लेकर महिला को ट्रोल किया गया। खैर, कई लोगों ने इस चीज को पहले ही भांप लिया था और ये नेगेटिव कमेंट्स, ये ट्रोलिंग सिर्फ इसीलिए क्योंकि महिला ने आवाज उठाई। यहाँ पर इंचार्ज कौन है बॉस? मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ. Who is in charge? How long before you allow the damn traffic? No, I've been waiting. I have to pick up my damn child. I've been standing. When are you moving? There is an empty ground there. Go shout there. Now. Get out now. Now. ये रैली किसी भी पार्टी की हो सकती थी और महिला इसी तरह से नाराज होती, क्योंकि ये गुस्सा किसी ऑपोजिशन पार्टी का नहीं बल्कि आम सिटीजन का था। कितना मुश्किल है ये समझना कि महिला को अपने बच्चे को लेने जाना था। एक माँ की तरह सोच कर देखिए, 1 घंटे से ऊपर बच्चा इंतजार कर रहा होगा। हो सकता है कि बच्चे की तबीयत ठीक ना हो, उसका वहाँ ध्यान रखने के लिए कोई और ना हो, आगे उनको कहीं मीटिंग या काम से जाना हो। आम आदमी के दिन में 100 काम होते हैं जिनके सहारे घर और दफ्तर चलता है, लेकिन सोशल मीडिया पर इस बात को समझने की जगह कि ये मुद्दा किसी पर्टिकुलर पार्टी का नहीं था, आम लोग परेशान थे, एक आम आदमी का गुस्सा फूटा था, लोगों ने इसे पोलराइज करना शुरू कर दिया। कांग्रेस का जो स्टेटमेंट सामने आया, सुप्रिया श्रीनेत ने जो कहा, उसे लेकर अब लोग ये कह रहे हैं कि भाई तुम्हारे भी तो प्रोटेस्ट होते हैं, तुम्हारी भी रैलियां निकलती है, तब तुम क्यों नहीं बोलते। लोगों ने इस पूरे मामले को, इस समस्या को समझने की जगह इसे राजनीतिक मुद्दा बना दिया। सरकार और विपक्षी पार्टियां इस मुद्दे को लेकर एक दूसरे पर कीचड़ उछाल रही हैं। देखिए, इस बात में कोई दोराहे नहीं कि महिला का टेम्परामेंट इस समय बहुत ज्यादा था। महिला बुरी तरह चिल्ला रही थी, लेकिन लोगों को उनका गुस्सा जायज लगा। वो इसलिए क्योंकि इन सब चीजों के चलते आए दिन आम आदमी को परेशान होना पड़ता है। लोग किलसते हैं, अपना मन महसूस कर रह जाते हैं, और वो इसीलिए क्योंकि उनको लगता है कि सिस्टम के खिलाफ कौन बोले, बोलने से क्या हो जाएगा, उनकी बात कौन सुन लेगा, कहीं बात उल्टी ना पड़ जाए। लेकिन महिला ने इन तमाम बातों की परवाह न करते हुए आवाज उठाई, नाराजगी जाहिर की। शायद वो इतना परेशान हो चुकी थी और ये पहली दफा नहीं था जब उन्हें किसी रैली के चलते यूं परेशान होना पड़ा हो। महिला के सपोर्ट में आए लोगों ने कहा कि नेता और समर्थक अपना काम कर रहे थे, उनको कौन सा किसी नौकरी पर रिपोर्ट करना था, लेकिन जो आम लोग हैं जिन्हें दफ्तर जाना था, बच्चों को देखना था, बाजार जाना था और तमाम काम करने थे, वो इन रैलियों के चलते क्यों परेशान हो रहे हैं, उन्हें क्यों परेशान किया जा रहा है। रैलियां कीजिए, बिल्कुल कीजिए, लेकिन ऐसी जगह पर जहां लोगों को, आम जनता को परेशानी ना हो, सड़कें जाम ना हो, कम से कम ट्रैफिक संभालने के लिए तो पूरे इंतजामात किए जाएं। कई लोगों ने इस मुद्दे को उठाया कि ये सवाल किसी दल का नहीं है, इस मामले को लेकर राजनीति करना सही नहीं है। एक यूजर ने लिखा कि उन्होंने ये साबित कर दिया कि लोकतंत्र में असली ताकत कुर्सी में नहीं, जागरूक नागरिक में होती है। सवाल ये नहीं है कि कौन सा दल सही है, सवाल ये है कि क्या जनता को परेशान करके राजनीति करना सही है। इस तरह के कई कमेंट्स सोशल मीडिया पर देखने के लिए मिलेंगे। महिला ने आवाज उठाई तो कई लोग उनके साथ थे। लोगों ने इस बात पर हैरानी भी जाहिर की कि महिला किस तरह से पहले पुलिस और फिर मंत्री से भिड़ गई। मैदान में जाके बोलिए, ट्रैफिक को रोकते नहीं, ओके? गेट आउट ऑफ हियर। Did you not understand? Did you not understand? अरे जाइए
No, what is wrong with you? There are hundreds of people waiting. There is an empty ground there. मैडम There is an empty ground. Yes. चलो आओ आओ मैं Get out of here. अरे मैं बात करता हूँ मेरे से कोई बात नहीं करेगा. यहाँ से इस ट्रैफिक को हटाओ. Shut up. हटाओ ना किसी से बात नहीं आप कहाँ करनी रहते है. हैं आप कहाँ रहते हैं यहाँ रहते हैं. चलो आपका क्या यहाँ. प्रॉब्लम है मुझे प्रॉब्लम है कि मैं इस रोड पर चलो, चलो। 1 घंटे से ज्यादा खड़ी हूँ. क्यों खड़ी हूँ? कहाँ पे वहाँ व्हीकल है आपका चलो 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 चलो। चलो आवाज कम करो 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 सोल्यूशन के लिए आ गए आवाज कम करो सोल्यूशन नहीं. अरे इधर आओ मेरी पुलिस